अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ वो है हवावे का मॉडल है y530। तो आज हम इसका जो टच है वो आपको रिप्लेस करने का तरीकाकार बताएंगे। तो सबसे पहले हमने इस फ़ोन को ओपन कर लेना है। तो उसके बाद हमने इसको ओपन कर लेना है। तो इसका जो टच है इसकी स्ट्रिप उतार लेनी है। तो ये उतार लेना है। उसके बाद हमने इसकी मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेना है। तो अभी जो है हम तो दोस्तों उसके बाद जो है आपने करना क्या है कि स्केल के साथ वही जो पुराना तरीकाकार है हमारा, स्केल के साथ जो है पहले टच को उतार लेना। तो ये 8000 ये लगाने से टच जो है वो खुद ब खुद नहीं उतरता, ओपन नहीं हो जाता। तो अभी जो है हम इसको ये 8000 लगाएंगे। तो ये 8000 लगाते वक्त आपने देखना है कि कैमरे वाली जगह पे या सेंसर वाली जगह पे ना लगे। तो इसके बाद अच्छी तरह से आपने इसको लगा लेना है। तो अभी इसके बाद जो है हमने नया टच y530 का तो नया टच जो है वो ले लिया। तो उसके बाद हमने इसके पीछे बैक पे जो पेपर है इसको उतार लेना है। तो अभी जो है जो पेपर है हमने इसको उतार लेना है। इसकी अच्छी कंपनी जो टच की MTC है या यूनाइटेड है, तो हम यूनाइटेड और HTC का ही टच इस्तेमाल करेंगे। तो अभी जो है हमने इसको हमें चेक कर लेना कि ये अच्छी तरह से बैठ जाए, कहीं से कोई इसकी साइड ओपन ना हो से टच डैमेज हो जाता है। तो इसके बाद जो है हमने इसका जो मदरबोर्ड है इसको हेड जो है तो LCD की स्ट्रिप को लगा लेना है। फिर टच को लगा लेना है। इसकी ऑन ऑफ स्ट्रिप है, इसको लगा लेना है। और इसको पैक कर लेना आपने। इसकी बैक साइड है जो इसको आपने तो अभी जो है हम इसमें सीमेंटर करेंगे। इसकी बैटरी को लगा के तो हम इसको ऑन करके चेक करना है। अभी ऑन हो गया। तो अभी जो है
ये ऑन होने की कोशिश कर रहा है, बस ऑन होगा तो हम इसे चेक करेंगे। तो फ़ोन ऑन हो गया, तो अभी हम इसे चेक कर रहे हैं। तो ये हमने चेक किया, हमारा इसकी बैटरी लो है, ओके किया हमने। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जो प्रोसेस है ये मुकम्मल हो गया है। तो अभी हम इसका कीपैड चेक करेंगे। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 इसके ऊपर पेपर है, इसको उतार लेते हैं। तो 1 2 3 4 5 तो हमारा जो प्रोसेस है ये मुकम्मल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।